सिंध में सैलाब का खतरा टल गया। गुड्डू बैराज और सक्खर बैराज के पानी के बहाव में तेजी से कमी रिकॉर्ड की गई है। गुड्डू बैराज सक्खर बैराज पर दरमियाने, कोटरी बैराज पर निचले दर्जे का सैलाब रिकॉर्ड किया गया है। गुड्डू बैराज पर पानी की आमद 4,26,847 क्यूसिक, इखराज 3,98,868 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया है। सक्खर बैराज पर आमद 4,99,850 क्यूसिक, इखराज 4,46,470 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया है। कोटरी बैराज पर पानी की आमद 3,15,886 क्यूसिक, इखराज 2,95,931 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया है।